कैसे एक छोटे क्रिएटर का खुशी सबसे ज़्यादा तब होता है जब कोई उसका चैनल को सब्सक्राइब कर देता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा खुशी तब होता है जब उसका वीडियो पे कोई कमेंट करता है। लेकिन हम छोटे क्रिएटर चाहे जितना मेहनत कर ले, लेकिन हमारे वीडियो पे कौन कमेंट करेगा भाई। सब्सक्राइबर तो भूल ही जाओ भाई, हम छोटे क्रिएटर को कोई सपोर्ट नहीं करता यार। यूट्यूब पे वीडियो बनाते बनाते ना देखना मेरा एक दिन मरने का टाइम आ जाएगा, फिर भी मेरा एक वीडियो कभी वायरल नहीं होगा और मेरा यूट्यूबर बनने का सपना सपना ही रह जाएगा। लेकिन मेरा